हेलो गाइस, कैसे आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। काफ़ी दिन हुए थे वीडियो नहीं बना पाए मैं, इसलिए रियली सॉरी। आप सब वेट कर रहे होंगे। आज एक ऐसी वीडियो लेके आया हूँ जो कि वीवो T2X 5G का उसके ऊपर हमने वीडियो बना रहे हैं, जिसके अंदर साउंड प्रॉब्लम को हमने सॉल्व करना है। ठीक है, आपको वीवो का कोई भी फ़ोन इस्तेमाल करता हो, कोई भी मॉडल आप इस्तेमाल करता हो, ख़ास तौर पर मैं ये वीडियो वीवो T2X 5G के लिए ही बना रहा हूँ। ठीक है जी, तो चलते हैं, आपके टाइम को मद्देनज़र रखते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम चलते हैं मोबाइल के सेटिंग के ऊपर। ठीक है जी, सेटिंग में आने के बाद आपने यहाँ से अगर सर्च भी कर सकते हैं अबाउट फ़ोन, या आपके मोबाइल में डायरेक्ट अगर मिल जाता है तो भी ठीक है, नहीं तो यहाँ पर सिस्टम मैनेजमेंट के अंदर आपको मिलेगा। ठीक है जी, तो सिस्टम मैनेजमेंट में के अंदर आने के बाद आपने अबाउट फ़ोन के ऊपर क्लिक करना है। अबाउट फ़ोन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने थोड़ा सा नीचे की तरफ आना है। किसी किसी मोबाइल में बिल्ट नंबर होगा, अगर सॉफ्टवेयर वर्जन लिखा हो तो आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। ठीक है जी, 7 से 8 दफ़ा क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल के डेवलपर ऑप्शन क्या होगा जी, ओपन होगा। अब ये देखो, डेवलपर ऑप्शन हमारे मोबाइल में ऑन हो चुका है। तो हम यहाँ से वापस जाते हैं दोबारा सिस्टम मैनेजमेंट के ऊपर क्लिक करते हैं। अब ये देखो जी, डेवलपर ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। तो आपने क्या करना है, डेवलपर ऑप्शन के ऊपर आपने जाना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आएगा जी, फिर यहाँ पर आपने डेवलपर ऑप्शन को ऑन करना है। इसमें 3 सेटिंग आपको बता दूंगा। ये 3 सेटिंग में से आखिरी जो सेटिंग है उसको आपने लाजमी देखना है, वीडियो को स्किप नहीं करना है, अच्छे से आपने देखना है। ठीक है जी, तो चलते हैं जी, आगे की तरफ हम बढ़ते हैं। थोड़ा नीचे स्क्रॉल करते जाएं। ठीक है जी, अगर आपको वीडियो में समझ नहीं आता है तो आपने क्या करना है, वीडियो को आपने बिल्कुल स्लो मोशन में आपने चलाना है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। ठीक है जी, आपने इसको ऑन करना है। इसको ऑन करने से क्या होगा, आपके जो मोबाइल के जो स्पीकर है वो अगर फटा हुआ हो, तो ख़राब आवाज़ आ रहा हो, तो भी क्या होगा जी, आपका स्पीकर का जो आवाज़ है वो कंबाइन होके अच्छे से आपको कंट्रोल करके आपको आवाज़ एक बेहतरीन आवाज़ देगा। ठीक है जी, ये ऑन करने के बाद आपने जाना है वापस वापस जाएंगे। वापस जाने के बाद आपने यहाँ पे आपने सर्च करना है, ऊपर सेटिंग के सबसे ऊपर सर्च करना है यहाँ पे मोनो ऑडियो। ठीक है जी, तो मोनो ऑडियो आपको यहाँ पर शो कर रहा होगा। आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्या करना है, आपने नीचे की तरफ आना है। अभी मेरे मोबाइल के अंदर तो ऑन है। ठीक है जी, आपके मोबाइल में इस तरह दिख रहा होगा। आपने इसको ऑन करना है। ऑन करने से क्या होगा, 2 स्पीकर्स लगे हुए होंगे आपके लेफ़्ट और राइट दोनों। आपने इसको क्या करना है, कंबाइन करना है। तो इसके देखो, यहाँ पर लेवल क्या है जी, राइट में भी नहीं है, लेफ़्ट में भी नहीं है, दोनों के सेंटर में आवाज़ आपको दिखाई देगा। ठीक है जी, मज़ीद ये करने से आपकी जो आवाज़ है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। मज़ीद अच्छी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।